Hello kids, today I am going to teach you chapter 3 English book, and the chapter 3 is sound of A. So today we are going to learn sound of A. So sound of A as in cat, cat, A, cat. Okay, C-A-T, cat. Read aloud. Cat, bat, hat, mat, rat. Okay, sound of A as in cap, app, cap, tap, gap, lap, map. And sound of A as in bag, ag, bag, gag, nag, rag, tag. Sound of A as in fan, an, fan, pan, can, man, van. And sound of A as in hand, and, hand, band, land, sand and stand. So in this chapter sound of A भी सीख रहे हैं, and these words are rhyming words, right? Hand, band, land, sand, stand similar words हैं, तो similar words ये हैं rhyming words. Okay, आगे बढ़ते हैं. Read aloud. Sam is near the van. He has a cap. A map is in his hand. So इनमें rhyming word कौन से हैं? Van, cap, map, hand. So आगे बढ़ते हैं. Sound of A as in car. Read aloud. C-A-R, car, R, car, tar, far, jar, star. Sound of A as in park, arc, park, bark, dark, mark, shark. Sound of A as in card, C-A-R-D, card, ard, card, bard, hard, yard, guard. And sound of A as in fast, asked, fast, cast, last, past, vast. आगे बढ़ते हैं. Read aloud. Ram is in a park. He is wearing a mask. A dog barks at him, but it is far. Park, mask, barks, and far. And these words are rhyming words. Sound of A as in cake. Read aloud. Cake, cake, bake, lake, make, take. Sound of A as in gate, eight, gate, date, hate, late, rate. Sound of A as in face, ace, face, lace, space, race, trace. And sound of A as in game, aim, game, game, fame, name, same. Okay, these words are rhyming words. Okay, read aloud. Jane goes to a baker bakes cakes, Jane makes a cake, she waits for her friends at the gate. So baker bakes cakes, takes cake, gate. These words are rhyming words. So अब practice करते हैं. Okay, read aloud and circle the odd word. So इसको read loud पढ़ना है. Mat, rat, cat, car, hat, bat. Okay, the mat, rat, cat, hat, bat, these words are rhyming words, similar words. और ये जो cat है, ये जो car है, ये है odd word. Okay, तो इसको circle करेंगे. and आगे बढ़ते हैं. Bake, make, card, cake, lake, take. So इसमें कौन सा odd है? Yes, card is odd. So इसको circle करेंगे. तो sand, vast, cast, last, fast, past. These words are similar. Odd word is sand. So इसको circle करेंगे. Game, hand, fame, same, name, game. सो इसमें हैंड वर्ड जो है वो ऑड है, तो इसको सर्कल करेंगे. शार्क, पार्क, डार्क, मार्क, बार्क, केक. सो दिस वर्ड इज ऑड, सो इसको सर्कल करेंगे. ओके, सो आगे बढ़ते हैं. चूज अ वर्ड फ्रॉम द बॉक्स, देन राइट इट.
विद द वर्ड हैविंग अ सिमिलर साउंड. सो यहाँ पे मैन से जो सिमिलर वर्ड है उसको यहाँ पे लिखना है. तो देखेंगे मैन हार्ड, मैन डेट नो, मैन बैग नो, मैन फैन. यस, मैन फैन सिमिलर वर्ड है, तो यहाँ पे फैन लिखेंगे. कार्ड, कार्ड से सिमिलर वर्ड हार्ड, तो यहाँ हार्ड लिखेंगे. कार, कार से सिमिलर वर्ड जो है कार हार्ड नो, कार डेट नो, कार बैग नो, कार फैन नो, कार बेक नो, कार जार या सिमिलर. सो यहाँ पे जार होगा. सैंड, सैंड सॉरी लेक, लेक से सिमिलर वर्ड देखेंगे यहाँ पे. सो यहाँ पे है लेक, लेक हार्ड नो, लेक डेट नो, लेक बैग नो, लेक फैग नो, लेक बेक. सो यहाँ होगा बेक. रैग, रैग से सिमिलर बैग, रैग बैग, तो यहाँ पे बैग होगा. बैंड से सिमिलर हैंड, सॉरी यहाँ पे सैंड है, सो बैंड सैंड. फेस से सिमिलर वर्ड यहाँ पे देखेंगे कौन सा है, या रेस. फेस एंड रेस सिमिलर वर्ड्स, सो यहाँ फेस होगा. लेट से सिमिलर वर्ड कौन सा है, लेट डेट, सो यहाँ पे डेट लिखेंगे. ओके, इस तरीके से प्रैक्टिस करेंगे. सो 3 चैप्टर इज कंप्लीट. 3 चैप्टर से रिलेटेड कुछ वर्कशीट बनाई है मैंने. तो साउंड ऑफ ए, द फैमिली ऑफ एट, ए प्लस टी एट. सो इसमें हम एट से रिलेटेड वर्ड को सर्कल करना है. ओके, जैसे बैट, कैट. ओके, सो यहाँ पे जैसे कैट है तो इसको सर्कल करेंगे, बैट है इसको सर्कल करेंगे, मैट है इसको सर्कल करेंगे, कैट है यहाँ पे इसको सर्कल, बैट, मैट, हैट. तो इन सारे वर्ड्स को सर्कल करेंगे एट से जो फैमिलियर है, और यहाँ पे उन वर्ड्स को लिखना भी है. ओके, एंड द नेक्स्ट इज मैच विथ पिक्चर. तो ये पिक्चर है, किसकी है, कैट की है, राइट. सो यहाँ देखेंगे कैट कहाँ है, या दिस इज के, देयर इज कैट, सो वी मैच विथ कैट. एंड हैट, व्हाट इज दिस, एंड यहाँ देखेंगे वेयर इज हैट, देयर इज हैट. हैट को हैट से मैच करेंगे. व्हाट इज दिस, दिस इज रैट, एंड रैट को मैच करेंगे, या देयर इज रैट, सो इसको इससे मैच करेंगे. बैट, वेयर इज बैट, देयर इज बैट, मैच करेंगे. मैट किधर है, यहाँ तो इसको मैच करेंगे, और उन वर्ड्स को यहाँ पे लिखेंगे भी. ओके, सो 3 चैप्टर कंप्लीट होता है ए साउंड की प्रैक्टिस. सो आई होप this is helpful. Keep practicing and keep learning. Thank you.